एक्सक्यूज मी, आपका नाम क्या है? मेरा नाम ऋषि। अच्छा, तो आप दोनों दोस्त हो? हाँ, कितने साल से? तीसरी क्लास से। अच्छा, तो अगर आप दोनों मान लो कि आपके बीच में कोई लड़की आ गई तो आपकी दोस्ती टूटेगी या ऐसी रहेगी? ऐसा कभी होगा ही नहीं। अरे मान लो कोई लड़की आ जाती तो क्या होगा? तो दोनों आजाद पैसे देंगे। देख रहे हो आपके दोस्त की सोच कितनी गंदी है। मैडम ध्यान से देखो, इसकी शक्ल भी गंदी है। ऐसे लोगों के साथ ना कोई लड़की सेफ नहीं होती। अरे इसके साथ लड़की क्या, लड़के भी सेफ नहीं है। जब इतनी जवानी फूट रही है तो शादी क्यों नहीं कर लेते? तो कर लो अपने घर पे बात।